भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते गुरुदेवाय। ओम नमो भगवते शिशु अनंताय। हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगतपते गोपीश गोपिका कंत राधा कंत नमोस्तुते। अनंत संसार महासमुद्रे मगनान समभ्युधर वासुदेव अनंत रूपेण विनिजो जयस्व अनंत रूपाय नमो नमस्ते। नमस्ते अनंताय सहस्रमूर्तये सहस्रपादाख्यशिरुर्वाहवे सहस्रनाम्नि पुरुषाय सस्वते सहस्रकोटिजुगधारिणि नमो। भजनिताय गौराधेश्यां जप हरे कृष्ण हरे राम। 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 भजनिताय गौराधेश्यां जप हरे जप हरे कृष्ण हरे राम। भजनिताय गौराधेश्यां जप हरे कृष्ण हरे राम। भजनिताय गौराधेश्यां जप हरे कृष्ण हरे राम। भजनिताय गौराधेश्यां जप हरे कृष्ण हरे राम। परमाराध्य परम प्रेममय चिन्मय चिदिघ्न चिदानंद रूपी प्रात स्मरणीय गुरुदेव विश्व प्रेमी बलियांकर अभय चरणारविंदरे ए सेवक प्रणाम निवेदन करुच्ची। अगणित श्रोता मानू अगणित ज्ञानी गुणी मानू सेवक प्रणाम निवेदन करुच्ची। आज सकाल आम गोटे कथा आलोचना निहाती भाव करवा उचित से कथाटी हूँ जे जीवन रे आम धरा पृष्ठ को आसीचे जीवन नहीं कि भगवान हाथ गोड़ कान नाक सब दे आम कह ना भगवान कौन मो धन दे गत काली गोटे जड़े भल कथाटे से मत कहले कहल गोपाल भाई मुझे कथा कह मैं कौन कहना कह आम कौच कौन करी मोर पैसा ना मो पाखे अर्थ ना मु सका बैक जाऊँ बैक जाऊ जाऊ मु पहुँचीगल गोटे जगार देख ली आगरे पुलिस जगी मोर पुलिस जगी मोर कौन हम कि देखा बेलू हेलमेट टी पिंधि मो मुंडे हेलमेट न पिंधिले पुलिस जनका हजार टका लेखा फाइन नौ
ସେ ସମୟରେ ମୁଁ ଚାରିଆଡ଼ୁ ଚିନ୍ତା କଲି, ମୁଁ କ'ଣ କରିବି ବର୍ତ୍ତମାନ, ଆସିଲିନି 15 କିଲୋମିଟର, ପୁଣି ଆଉ ପୁଣି ଫେରିକି ପୁଣି ଯିବି ବର୍ତ୍ତମାନ, ଅଧ ଲିଟରେ ତେଲ ପୋଡ଼ିକି ଆସିଲିଣି, ପୁଣି ଫେରିକି ଯିବି, ପୁଣି ଆସିବି, ସମୟ ମୋ ପାଖରେ କମ୍, କ'ଣ କରିବି। ହଠାତ୍ କି ମୋ ପାଖରେ ଗୋଟେ ପିଲାଟି ଆସି ପହଞ୍ଚିଗଲା, ଛୋଟ ପିଲାଟିଏ, ବୟସ ତାର ବହୁତ ଅଳ୍ପ। ମୋତେ ସେଠୁ କହିଲା ଯେ ଆପଣ ଯାଉଛନ୍ତି ଆଗକୁ, କିନ୍ତୁ ଯାଇପାରୁନାହାନ୍ତି ନା, ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଏ ଟ୍ରାଫିକ୍ରୁ ପାରି କରିଦେବି ଏବଂ ଆପଣଙ୍କୁ ଏ ପୋଲିସ ଆଗକୁ ନେଇ ପାରି କରିଦେବି। କହିଲେ ତମେ କେମିତି ପାରି କର? କହିଲେ ମୁଁ ପାରି କରିଦେବି, ତମେ ମୋତେ 20 ଟଙ୍କା ଦେବାକୁ କେମିତି ପଡ଼ିବ। କହିଲେ ଠିକ୍ ଅଛି। ସେ ଛୁଆଟି 2ଟା ହେଲମେଟ୍ ରଖିଥିଲେ, ସେ ଛୋଟ ପିଲାଟି 2ଟା ହେଲମେଟ୍ ରଖିଥିଲେ, ଗୋଟେ ହେଲମେଟ୍ ନିଜେ ପିନ୍ଧିଲେ, ଆଉ ଗୋଟେ ହେଲମେଟ୍ ତାଙ୍କୁ ପିନ୍ଧିଲେ। ଟ୍ରାଫିକ୍ ଜଗିଥିଲେ ଯେଉଁଠି, ମାନେ ପୋଲିସ ମାନେ ଯେଉଁଠି ଜଗିଥିଲେ, ସେ ଜାଗା ପାରି ହେଇଗଲେ। ପାରି ହେଲା ପରେ ସେ ପିଲାଟି 20 ଟଙ୍କା ତାଙ୍କଠାରୁ ଆଣିଲେ। ତାଙ୍କୁ ପଚାରିଲେ ତମେ ଏମିତି ସକାଳୁ କେତେ ଜଣଙ୍କୁ ଏମିତି ପାରି କଲେଣି? ନା, ମୁଁ ଏମିତି ସକାଳୁ 50 ଜଣଙ୍କୁ ପାରି କଲିଣି। ଏଠି କହିବାର ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ହେଉଛି, ଧନ କୌଣସି ଜାଗାରେ ନଥାଏ। ଆମେ କହିବେ ଧନ ଏଇଠି ଥିଲା, ସିଏ ଧନୀ ଥିଲା, ତା ବାପା ଧନୀ ଥିଲା, ତାଙ୍କ ମା ଧନୀ ଥିଲେ, ସେଇଥିପାଇଁ ପିଲାଟି ଧନୀ ଥିଲା। ନା, ଭଗବାନ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସେଇ 2ଟି ଆଖି ଦେଇଛନ୍ତି, 2ଟି କାନ ଦେଇଛନ୍ତି, 1ଟି ପାଟି ଦେଇଛନ୍ତି, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସମାନ ଭାବରେ ଦେଇଛନ୍ତି। କିନ୍ତୁ ମଣିଷ ସେଇଭଳି ଭାବରେ ବୁଦ୍ଧି ପ୍ରୟୋଗ କରିବା ଦରକାର। ଯଦି ମଣିଷ ଭିତରେ ବୁଦ୍ଧି ନ ରହିବ, ଯୋଗ କର୍ମ ସୁକୌଶଳମ୍, ଯୋଗ କର୍ମ କୌଶଳ ଏସବୁ କୌଶଳ ଦ୍ୱାରା ହିଁ କରାଯାଏ। ତେଣୁ ଏ ସଂସାରରେ ଭଗବାନ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସମାନ ଅଧିକାର ଦେଇଛନ୍ତି। ନିଶ୍ୱାସ ନେବାର ସମସ୍ତଙ୍କର ଅଧିକାର ଅଛି, ସୂର୍ଯ୍ୟଙ୍କ କିରଣ ପାଇବାର ସମସ୍ତଙ୍କର ଅଧିକାର ଅଛି, ଜଳପାନ କରିବାର ସମସ୍ତଙ୍କର ଅଧିକାର ଅଛି, କାରଣ ସମସ୍ତଙ୍କର ଅଧିକାର ହେଉଛି ସମାନ। ତେଣୁ ପ୍ରିୟ ସଜ୍ଜନ, କ'ଣ ବା ଅଧିକ ଆପଣମାନଙ୍କୁ କହିବି, ଏଠି ଦୁର୍ଯ୍ୟୋଧନ ଗୋଟେ ବଂଶଗତ ଯେଉଁ ଚିନ୍ତାଧାରା ରହିଛି, ବଂଶରେ ଯେଉଁ କାର୍ଯ୍ୟଟି ରହିଛି, ପିତାମହ ଭୀଷ୍ମ ସେଇ ସ୍ୱୟମ୍ବରରେ ବସିଛନ୍ତି, ଧୃତରାଷ୍ଟ୍ର ବସିଛନ୍ତି, ଦୁର୍ଯ୍ୟୋଧନ ବସିଛନ୍ତି, କର୍ଣ୍ଣ ବସିଛନ୍ତି। କିନ୍ତୁ ଭଗବାନ କୃଷ୍ଣଙ୍କର ପୁତ୍ର ଯେତେବେଳେ ଆସି ସେହି ସଭାରେ ପହଞ୍ଚି ଯାଇଛନ୍ତି, ଯାହାଙ୍କର ନାମ ହେଉଛି ସାମ୍ବ, ସେ ଦୁର୍ଯ୍ୟୋଧନଙ୍କର କନ୍ୟାକୁ ସେଠୁ ସେ ନେଇଯିବା ପାଇଁ ସେ ବସିଛନ୍ତି। ପିତାମହ ଭୀଷ୍ମ ନୀରବ, କିଛି କହୁନାହାନ୍ତି, କାରଣ ପିତାମହ ଭୀଷ୍ମ ଜାଣିଛନ୍ତି ଯେ ଯେତେବେଳେ ଚିତ୍ରବୀର୍ଯ୍ୟ ବିଚିତ୍ର ବୀର୍ଯ୍ୟ ଥିଲେ, ସେହି ସମୟରେ ମଧ୍ୟ ଆମକୁ ନିମନ୍ତ୍ରଣ କରାଯାଇନଥିଲା, ଆମେ ମୁଁ ମାଆଙ୍କ କଥାରେ ପଡ଼ି ଜୋର ଜବରଦସ୍ତ ଯାଇଥିଲି, ତାଙ୍କୁ ସବୁ ରାଜାମାନଙ୍କୁ ଭୟ ଦେଖାଇ, କିଏ ମୋ ସହିତ ଯୁଦ୍ଧ କରିପାରିବ, ଯଦି ଯୁଦ୍ଧ କର ମୋ ସାମ୍ନା କିଏ କରିବ, ପିତାମହ ଭୀଷ୍ମଙ୍କର ସାମ୍ନା ସେତେବେଳେ କେହି କରିପାରିନଥିଲେ, ସ୍ୱୟମ୍ବର ଭିତରୁ ତାଙ୍କୁ ଉଠେଇ ଆଣିଲେ। କିନ୍ତୁ ସେ ଯେଉଁ କାର୍ଯ୍ୟ କରିଛନ୍ତି, ଗୋଟେ ପିତାଙ୍କ ଆଗରେ ଯେଉଁ କାର୍ଯ୍ୟ ସେ କରିଛନ୍ତି ସେ ସମୟରେ, ଆଜି ତାଙ୍କ ପରିବାର ଭିତରେ ଗୋଟେ ସେଇଭଳି ଏକ ପରିସ୍ଥିତି ଆସି ସାମ୍ବ ଆସି ପହଞ୍ଚିଯାଇଛନ୍ତି। ବଡ଼ ବଡ଼ ଯୋଦ୍ଧା ଥିଲେ, କର୍ଣ୍ଣ ଅଛନ୍ତି, ପିତାମହ ଭୀଷ୍ମ ଅଛନ୍ତି, ଅଶ୍ୱତ୍ଥମା ଅଛନ୍ତି, ବଡ଼ ବଡ଼ କ'ଣ ଛାଡ଼ିଦେବେ, ଏମିତି ହେଇଛି ଛାଡ଼ିବିନି, କ'ଣ କହୁଛନ୍ତି ଏଠି ଭାଗବତରେ,
देखितार दुष्टपण कोपे कंपिला कुरुराण गोविंद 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 मधु गड़ुछि मकर देख दुर्बुद्धि कृष्ण बड़ा आम्भर कूले देला कला गोविंद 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 मधु गड़ुछि मकर आम्भंकु करी कदर्थन कन्या धन गोविंद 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 मधु गड़ुछि मकर ए मंत कहि कोप बहि आम्भ विचारे देबा नाहि जदुगण गोविंद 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 गड़ुछि मकर केते साहस देख आमरी आगरे आसिकी आम कन्या उठे नहीं जाऊ कुरुवीर कौरवंकर वीर दुर्योधन एक कथा कौन केबे सहिबो ए कथा ही पारिबो नाही तले कौन करा जीवो कौन करा जीवो माने इरे जादव मानुगा आमे जागा देइछि बोली से एठी राज्य गढ़ी चंदी आमरी जागा रे आमुगु से छळ कपटता करुचंदी इहा पा इहार पाई जते छळे जादेवे आसी बाहु बोले तले इतर जादव माने निश्चित आसी तले युद्ध करिवे तेल युद्ध समस्ते सजवाज ही जाओ आंबर तुले युद्ध करी हेले संग्रामे जीवे हारी तेणुक मो पाखरे जो सामर्थ्य अच्छी ना जादव मान भय आसबेनि एक जानी दुर्योधन कहते कले मो पाखरे जो सामर्थ्य अच्छी जादव मान भय आसबेनि युद्ध मो सांगे कौन करेंगे तेणुक मु सब शक्तिशाली आमठार जगह नहीं आमठ जगह नहीं रही सी कौन करें विमुखे न करे रण जोगे जेसने इंद्री गण जोगे जमी बसिले इंद्रिय माने हारी जाती से भाव मो पाखे जादव माने हारी जीवे यह सुनिश्चित तेणुक भयर कौन आम सहित युद्ध करें पलैबे मो पाखे भीष्म अच्छा द्रोण अच्छा किंतु भागवत कौन कौन दुर्योधन ये कथा भाविला ये मंत करी एक मन भूरिश्र भाजे शल्य कर्ण गोविंद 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 मधु गड़ुछि मकर सुजज्ञ केतु दुर्योधन आरोही अमूल्य विमान गोविंद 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 मधु गड़ुछि मकर द्रोणंक वाक्य पाई कौरव वीरे सज होई गोविंद गोविंद
गोविंद गोविंद मधु गड़ुचि मकरंद ये पटे सांबो कौन करी ना लक्ष्मण मान दुर्योधन झील को धरिक पल दुर्योधन झील को धरिक अपहरण कर ये भीष्म द्रोण वाक्य पाई कौरव वीर मान सजबाज कर मन दुख तर बड़ क्रोधान्वित हो मन दुखरे चली जापर कौन है कुरु धाइले मन दुखे मिले सांब रस मुखे गोविंद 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 मकरंद देखी ताहंक दुष्ट चित्त कृष्ण नंदन सामरथ गोविंद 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 राधे राधे गड़ुछि मकरंद निज कोदंडे गुण दे रहिला सिंह प्राय होई गोविंद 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 मधु गड़ुछि मकरंद बेगे मिलिले कुरु वीर शुभई मुख राव घोर गोविंद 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 मधु गड़ुछि मकरंद डाकंती धर धर बाणी सिंधु शबद प्राय मणि गोविंद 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 मधु गड़ुछि मकर सांबों पाखे भी अनेक सामर्थ्य भितर रही कर्ण दुर्योधन समस्त जगह मारे बोली सी भी अस्त्र प्रहार कले से भी अस्त्र प्रहार कले धर धर बोली कहे चतुर्दिगर खाली धर धर बोली शब्द शुभ सैन्य सामंत मान अच्छा भितर सांब हारी कथा नुह सांब भी सहित लड़े करने लगी रुंधिले अस्त्र दिग कोणे कर्ण सहित घोर रणे ये कर्ण सहित घोर रण से बर्तमान रही जा स्वभावे सर्वे धनुर्धर सरवर्षा महागर ये समस्ते हूँ जड़े जन कौन धनुर्धर तेणुक सरवर्षा है ये भी हूँ कृष्ण पुत्र बड़ बलवंता बड़ बलवान भितर सामर्थ्य रही सी भी हारी जीवार ना सी भी युद्ध करने लग पड़ कोपेता कंपई शरीर निर्भय गोविंद कुमार ये जिते कोप करे दुर्योधन कौन हम ये जो गोविंद कुमार कृष्ण जी पुत्र ये बड़ साहस सहित युद्ध करते भय ना निर्भय सी क्षुद्र मृग थी केशरी जेमंत दिशे गोटे क्षुद्र मृग चतुर्पार्श्वरे जिते भय देखुले जिते जी भय देखु था ना कहीं मृग कौन चलचंचल सी अधीर हो जाए ना सी स्थिर हो जाए ना ये से भाव ये मृग पिला सांब तांक भीतर अच्छे सांब करते गुण घोष शबदे कंपे दश दिश निजर अस्त्र को निजर शस्त्र को से यह भाव परिचालना करुचंदी ये दश दिग कंपी उठुची देखी कुपित कृष्ण सूत बाण बरसे अप्रमित गोविंद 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 पदु गड़ुछि मकरंद कर्ण कु पंच बाण बिंधि रथ सारथि अश्वछि पंच बाण बिंधि रथ को सारथी अश्वछेदी रथ सारथी अश्वछेदी कर्ण को पंच बाण बिंधा गला तेणुक प्रिय सज्जन आपण थर टे भल भाव चिंतन करूँ कर्ण सहित युद्ध करने पछे ना कर्ण सहित भी युद्ध करेणु प्रिय सज्जन आपण मैंने ये गोटे कथा आम मान विचार कर भगवान कृष्ण पुत्र ये भली कार्य दल कहीं गले ये भली कार्य करिवार उद्देश्य होची
ए अहंकारी रूपी दुर्योधन जेवळी भावरे से असहाय लोक मानू अत्याचार करुछंती तांकर दुर्बल थिले तांकर झियो तेणुकर तांकर झियो को से विवाह करिवे विवाह करिबा परे तांकर राज्य प्रति से उत्तम शिक्षा देबे तांकर राज्य को से उत्तम शिक्षा देबे तुम जिते बड़ अहंकारी हेथाओ प्रतिटी पिता मातांकर दुर्बलता भल पाइबा तांकर पुओ एवं झियो किंतु एठी लक्ष्मण एवं लक्ष्मण तांकर पुओ झियो बहुत भल किंतु पितांकर कर्म को से माने जानी पारु चंदी पिता ए कर्म करुछुनी पितांकर कर्म पितांकर धर्म आज पिला मानंक उपर से प्रभाव पडुछि जेहेतु से कार्य पूर्वरु घटी आज तक राज्य भितर से भी घटला ये खबर जाएंगी पहुँचला कौटी ये खबर जाएंगी द्वारकारे पहुँचला जानिले भगवान कृष्ण जानिले बलराम जानिले समस्त जानिले जे बड़ बड़ वीर माने बंदी करिबा पाई लागी पड़ी छंदी सांबंगु तो गोटे परिवार भीतर जदि एभली एक परिस्थिति जिए पड़िबो थाना रे पुओटी अछि हेटे बापा मा कोन करछंदी जे पुओटा तो भूल करछि चल ताको आमे सेठी मुकळेबा आउ सेठी द्वापर युगरे मध्ये सेही घटना घटिछि गोटे पिलाटीए भूल करुची माने ताको सुधारिया पई प्रतिटी बापा मा चाहुचंती तो एठी बलराम कोन कले ना सन्य सामंत मानंकु सजवाज कले सन्य सामंत मानंकु एकाठी कले सन्य सामंत मानंकु धरिकी सीए निजर सामर्थ्य बळरे से जागा रे जाई पहुंचिले एवं बलराम जा पहुँची कहते कहे मो पुत्रा जदि भी किसी भूल करमें आम मान कह तो ये बड़ वीर मैंने चतुर्वर्ष घेरी जापर लक्ष्मण बिना अनुमति सी आनी बलपूर्वक सी आनी इच्छा रे आनी कौन से पापी दुराचारी मानंग सहित कन्या को विवाह करिव कन्याटी पापी दुराचारी मानंग को विवाह करिव को इच्छा करूनी से धन संपत्ति नु गोटे मनीष को विवाह करिया पे जाउ जो मनीष उत्तम मनीष टी हेतिव तेणु प्रिय सज्जन उत्तम मनीषर खोजिबा आवश्यक अछि से निज पुओपाई हो कि निज झीपाई हो गोटे उत्तम मनीष जहाँ भितर मानविकता अच्छी जो प्रिय सज्जन कथा को यही सांग करवा आसंता का सका आलोचना करवा बलराम ये कौन कले किपरी समाधान कले से कथा आलोचना करवा आसंता का सका श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे हे नाथ नारायण वासुदेव श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे हे नाथ नारायण